अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और मेरे पास एलईडी फ्लड लाइट पड़ी हुई है 50 वाट की, मल्टी शेड में पड़ी हुई है। और ये अंदर से कुछ ऐसी इस तरह की है। तो चलें मैं आपको खोल के भी दिखा रहा हूँ अंदर से कुछ कैसी है। तो अंदर से कुछ ऐसा है। तारे वगैरह इसके साथ हैं। और ये 50 वाट जो मैंने जैसा कि मैंने आपको बताया। और एसी में 220 वोल्ट है, 50 to 60 हर्ट्ज़ है। और ये इसका साथ रिमोट भी आया हुआ है। तो चलिए मैं इसको लगा के भी दिखा देता हूँ, इसकी रोशनी वगैरह और ये कैसे लगती है। तो ये इस तार के ज़रिए मैंने लगा दी है। तो ये अब ऑन होने वाली है। मल्टी शेड इसका आ रहा है अभी। और अभी मैं इसके कलर वगैरह भी चेंज एक एक करके आपको दिखा देता हूँ। तो अब मैं इसे ऑफ़ करने वाला हूँ। ये ऑफ़ हो गई है। और अब मैं इसे रेड कलर में करता हूँ। तो ये रेड कलर में हो गई है, आपको नज़र नहीं आ रही होगी। ये ब्लू हो गई है, ये पर्पल सी, और ये वाइट। तो ये मैं इसे फ्लैश पे लगाने वाला हूँ। ये फ्लैश हो गई है को स्ट्रोब पे। अब बस ये आहिस्ता आहिस्ता ऑन ऑफ होगी। और ये फेड पे है और ये स्मूथ पे है। तो अगर आपको हमारी एलईडी फ्लड लाइट पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट कर दें। और अगर आपको चाहिए है तो हमारे मरीज इलेक्ट्रिक स्टोर से रब्ता करें। नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अभी के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।